क्या तुम्हें पता है कि अगर तुम दीवार पे अपने एक हाथ को दूसरे हाथ के डायरेक्शन में मूव करके अपने दूसरे हाथ से अपने बॉडी को ऐसे स्ट्रेच करोगे तो तुम्हारे स्पाइन और ऑब्लिक पूरी तरीके से अनलॉक हो जाएगी। इसी के साथ तुम्हारा लोअर बैक का पेन भी गायब हो जाएगा। फिर तुम अगर इस पोजीशन पे बैठ के अपने हाथ को चेस्ट के नीचे से ऑपोजिट डायरेक्शन में कुछ इस तरीके से स्ट्रेच करोगे तो तुम्हारी अपर बैक, लोअर बैक और मिडिल बैक पूरी तरीके से अनलॉक हो जाएगी, जिससे तुम बहुत रिलैक्स फील करोगे। और फिर तुम अगर एक बॉल को अपने नीज के पीछे रख के कुछ इस तरीके से अपने पैर को पीछे स्क्वीज करोगे और आगे आके रिलैक्स करोगे तो घुटनों से आने वाली तुम्हारी क्रैकिंग आवाज धीरे धीरे गायब हो जाएगी। तो अभी इस वीडियो को सेव करके मुझे फॉलो कर लो ऐसे और फिटनेस टिप्स पाने के लिए।